Hi guys, wish you a very very good morning. This is me, Aisha Joshi, and you are watching me on the channel of Achieve. So here it is 10th of September 2020, and we are going to take today's the Hindu news analysis. So let's take the first news. The first news is quite disturbing. Massive Chinese buildup on north bank of Pangong Lake has been done, and the meetings of ground commanders to resolve the statement remains inconclusive. Basically, पेंगोंग लेक के जो नॉर्दर्न बैंक है उसके ऊपर जो मैसिव चाइनीज़ बिल्डअप हो चुका है उसके रिगार्डिंग वो एक थोड़ा सा टेंशन क्रिएट कर रहा था. तो उसी के रिगार्डिंग जो जनरल लेवल की जो कमांडर लेवल की जो टॉक्स हुई हैं ग्राउंड लेवल पे, वो अपने आप में जो है बिल्कुल इनकन्क्लूसिव रही है. मतलब उसका कोई भी अर्थ नहीं निकला या उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकल पाया है. And India, as Indian troops are engaged in a standoff on the south bank of Pangong. देखिए south ये जो Pangong So Lake है इसके southern bank पे हम लोग हैं और northern bank के ऊपर जो है Chinese troops हैं. दोनों के बीच में आपस में थोड़ा जो हम कह सकते हैं काफ़ी गर्मा गर्मी का माहौल है और engagement continuously Chinese की तरफ से China की तरफ से continuously engagement बढ़ता चला जा रहा है. बिल्कुल फिंगर एरिया है, ठीक है. नदन बैंक जो है उसका नदन बैंक का वो बिल्कुल फिंगर एरिया है. और सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने हमें इन्फॉर्म किया, द हिंदू को इन्फॉर्म किया कि जो सिचुएशंस वहाँ चल रही है उसको देखते हुए जो ग्राउंड लेवल पे टॉक्स हुई है कमांडर लेवल की, कमांडर्स की जो बात हुई है ग्राउंड कमांडर्स की, वो मिले हेवेंस डे को, उससे मैटर बिल्कुल भी किसी भी हद तक सॉल्व नहीं हुआ है, कोई कंक्लूजन नहीं निकला है और बिल्कुल इट रिमेंस इनकंक्लूसिव, यू नो. एंड द पीपल्स लिबरेशन आर्मी दैट इज़ PLA हैड ऑक्यूपाइड द रिज लाइंस एंड मास्ड ट्रूप्स ऑन द नदन बैंक वेयर फिंगर्स 4 to 8 आर लोकेटेड, द ऑफिशियल्स सेड. So somewhere they are already there, Chinese troops are there, the People's Liberation Army is working, they has occupied the particular area, so many areas of the particular finger areas. Okay, so all these things are happening. Globemaster C-17 aircraft of the Indian Air Force flying on the skies of Ladakh on Wednesday. You can see here the picture it is. And the development comes a day before the foreign ministers of both countries are expected to meet in Moscow on the sidelines of a meeting of the 8-nation Shanghai Cooperation of Organization. Okay, so there was a worrying concentration of troops on both sides, with China dominating the area. The officials noted. Officials ने हमें ये भी बताया, note करते हुए बताया कि दोनों तरफ ही tension create हो रखी है क्योंकि China ने particular क्षेत्र को घेर रखा है और वो उसे छोड़ने को बिल्कुल तैयार नहीं है. ठीक है, as reported, China has ingressed about 8 kilometers in the finger area of the northern bank. Northern bank के जो finger area है उस finger area के अंदर 8 kilometer तक उन्होंने अपना दबदबा बना लिया है, वहाँ पर engagement बढ़ा लिया है. India has not been able to patrol beyond four finger since April last week when China amassed troops along the LAC in Eastern Ladakh. LAC से related जब वो disputes हुआ था last April से लगाकर, तब से लेके अब तक India जो है finger 4 से आगे नहीं बढ़ पाया, जबकि finger 8 तक तो और उससे कहीं आगे 8 kilometer क्षेत्र के अंदर China ने अपना दबदबा बना लिया. Basically हो इसीलिए, ये सब इसीलिए हो रहा है कि China can see that we don't have any power or we are not expressing, we are not reacting aggressively, we are not taking any action against China and these actions of China. So somewhere these things are affecting China and they are reacting like this. Okay, so they are saying that this is the China dominating area and we will definitely not leave the particular area. Okay, India has since occupied the key heights in the area. Okay, let's take the next one. It is quite surprising. Yeah, what you are seeing, what you are looking at is quite surprising, and I'm also surprised here that Norwegian MP nominates Trump for Nobel Peace Prize. Far right Tybring Dedze is
backing him for UAE Israel peace agreement. UAE peace Israel से related जो peace agreement था उस पर अपना जो जो प्रदर्शन किया है ट्रंप ने, उन्होंने जो जिस तरीके से मुद्दे को सुलझाने में अपने अपने प्रयास किए हैं उसके कारण जो टाइब्रिंग जेडे हैं फार राइट, उनका ये कहना है कि उनका ट्रंप का ये जो स्टेप था वो बिल्कुल सही था यूएई इजराइल पीस एग्रीमेंट का और उससे रिलेटेड जो कॉम्प्लिकेशन को सॉर्ट आउट करने का, इस वजह से वो शाबाशी के लायक है. इवन ही इज़ यू नो बैकिंग हिम फॉर दिस, मतलब शाबाशी दी जा रही है उनके द्वारा. एंड नॉर्वेगियन लॉ मेकर्स सेड, फार राइट नॉर्वेगियन लॉ मेकर्स का ये कहना है, वेंसडे को उन्होंने कहा दैट ही हैज़ नॉमिनेटेड US प्रेजिडेंट डोनाल्ड ट्रंप फॉर द नोबल पीस प्राइज फॉर हिज एफर्ट्स इन द मिडल ईस्ट. मिडल ईस्ट के अंदर शांति स्थापित करने के प्रयासों के कारण नोबल पीस प्राइज के हकदार जो है वो डोनाल्ड ट्रंप है और US प्रेजिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इज़ नाउ नॉमिनेटेड फॉर द नोबल पीस प्राइज. क्रिश्चियन टाइब्रिंग जेडे इज़ अ मेम्बर ऑफ द नॉर्वेगियन पार्लियामेंट. टाइब्रिंग जो है वो क्रिश्चियन टाइब्रिंग जो मेम्बर है नॉर्वेगियन पार्लियामेंट के फॉर द फार राइट प्रोग्रेस पार्टी सेड मिस्टर ट्रंप शुड बी कंसिडर्ड बिकॉज ऑफ हिज वर्क. मिस्टर ट्रंप को कंसिडर किया जाना चाहिए उनके कार्यों की वजह से जो उन्होंने UAE इसराइल के बीच में जो पीस अकॉर्ड पीस एग्रीमेंट साइन करवाया है उसके लिए उन्हें जो है उनको शाबाशी के हकदार हैं वो और उन्हें नोबल पीस अवार्ड दिया जाना चाहिए. ओके okay, और शांति मिडल ईस्ट में शांति स्थापित करने के लिए उन्हें पुरस्कार दिया जाना चाहिए. इसराइल एंड द UAE अग्रीड लास्ट मंथ टू अ हिस्टोरिक डील नॉर्मलाइजिंग रिलेशंस एंड आर शेड्यूल्ड टू साइन इट एट अ वाइट हाउस सेरेमनी ऑन सितंबर 15. इसराइल और UAE के बीच में जो कॉम्प्लिकेशन चल रहे थे उन्हें शांतिपूर्वक निपटाया गया और पिछले मंथ ही एक बहुत ही हिस्टोरिकल डील साइन की गई थी वाइट हाउस सेरेमनी के तहत. ठीक है, नो मैटर हाउ ट्रंप एक्ट्स एट होम, वो घर में कैसा बिहेव कर रहे हैं या वो क्या कह रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने या ये सब चीज़ें क्या चल रही है और क्यों हो रही है कैसे हो रही है, ये सब मैटर नहीं करता. मैटर ये करता है कि बेसिकली वो पूरी तरीके से जो UAE इसराइल का मैटर है उससे रिगार्डिंग जो है वो नोबल प्राइज़ के हकदार हैं, नोबल पीस प्राइज़ के पूरे पूरे हकदार हैं. नॉमिनेशंस मस्ट बी सेंड टू नॉर्वेगियन नोबल कमिटी बाय Feb 1, मीनिंग द डेडलाइन टू नॉमिनेट पीपल फॉर दिस ईयर्स पीस प्राइज हैज़ पास्ड. ओके, सो नॉमिनेशन जो है वो अपने क्लियर हो चुके हैं और उसके अलावा जो है इन्हें चुना गया है मिस्टर ट्रंप को नोबल पीस प्राइज़ के लिए. इससे पहले 2018 में भी नोबल पीस प्राइज़ के लिए ही ये नॉमिनेट हुए थे एंड फॉर हिज एफर्ट्स फॉर ब्रिंग, अच्छा 2018 में क्यों हुए थे, नॉर्थ एंड साउथ कोरिया के बीच में जो रिकन्सिलेशन का कार्य किया था उसकी वजह से. ठीक है, एनी लॉ मेकर सर्विंग इन अ नेशनल लेजिस्लेचर कैन नॉमिनेट समवन फॉर द नोबल पीस प्राइज. कोई भी लॉ मेकर जो है वो नोबल पीस प्राइज के लिए अपने आधार पर, उस कार्यों के आधार पर जो है किसी लीडर को चुन सकता है. ठीक है, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. और इसके इन सब चीज़ों के बाद में, मतलब जो इन सब चीज़ों के रिस्पॉन्स में ट्रंप ने जवाब दिया है, थैंक यू ही सेड इन द वन ऑफ अ फ्लरी ऑफ ट्वीट्स एंड रीट्वीट सेलिब्रेटिंग द नॉमिनेशंस. ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. लेट्स टेक द नेक्स्ट एनालिसिस ऑफ एडिटोरियल सेक्शन. द फर्स्ट एडिटोरियल्स फर्स्ट आर्टिकल इज अ नेसेसरी पॉज, वैक्सीन टेक टाइम टू डेवलप, द फर्स्ट टू रोल आउट माइट नॉट नेसेसरीली टू बी द बेस्ट. देखिए बेसिकली हो क्या रहा है, जिस तरीके से वैक्सीन्स का सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं और जिस तरीके से हमें पता है कि पहली वैक्सीन जो है वो करीब करीब बाहर आने को ही है इंडिया के, इट्स जस्ट लाइक इट्स कमिंग आउट इन फ्यू डेज और समथिंग लाइक दैट. तो इस कंडीशन में जहाँ सब लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं वैक्सीन का, तो ये चीज़ क्लियर की है
डिपार्टमेंट ने कि जो बाहर आएगा वैक्सीन जो बाहर आने वाली है उससे उसके रिगार्डिंग अगर हम बात करें तो ये एक अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है जो करीब करीब हर कॉर्नर में फैली हुई है। ये हर भारत के हर क्षेत्र में हर कॉर्नर में हर कोई कहीं ना कहीं ये उम्मीद कर रहा है कि अब वैक्सीन बाहर आएगी, अब वैक्सीन बाहर आएगी, है ना। तो इस कंडीशन में ये चीज़ क्लियर हो जानी ज़रूरी है कि ये ज़रूरी है कि जो वैक्सीन आ रही है हम उसके लिए थोड़ा सा सब्र करें, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पहली बार जो वैक्सीन आएगी, पहली ये जो वैक्सीन आएगी ये अपने आप में जो है सारे सॉल्यूशंस निकाल लेगी, ऐसा नहीं है। द ग्लोबल क्लैमर फॉर कोविड 19 वैक्सीन हैज़ वेब्ड अप अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन दैट वन इज़ जस्ट अराउंड द कॉर्नर। बिल्कुल कोने पे, बिल्कुल बाहर वैक्सीन रेडी है, आने को तैयार है, बस उसको कुछ वेरिफिकेशंस के बाद वो लॉन्च भी हो जाएगी। बट समवेयर अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन, या हम कह सकते हैं कि लोगों ने जिस तरीके की उम्मीदें बांध रखी है, या सभी ने जिस तरीके की उम्मीदें बांध रखी हैं उसके बेसिस पर अगर बात करें तो बायोफार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका जो है उन्होंने जिस समय इसकी पूरी वैक्सीन की जाँच पड़ताल की, वैक्सीन को पायलटिंग इट्स वैक्सीन कैंडिडेट AZD1222, देयर वर लार्ज फेज 3 ट्रायल्स दिस मंथ, इस महीने में बड़े लेवल पे जो है फेज 3 ट्रायल्स होंगे हुए, एंड इट्स वॉलेंटरली पुटिंग द मल्टी नेशनल ट्रायल ऑन होल्ड, दिस वॉज आफ्टर द सीरियस एडवर्स इवेंट इन अ वॉलंटियर विच डेटा सेफ्टी मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग बोर्ड विल नाउ एग्जामिन द कंपनीज मूव द कंपनीज मूव वॉज फर्स्ट रिपोर्टेड बाय एन इंडिपेंडेंट मेडिकल न्यूज साइट अंडरलाइनिंग द क्रिटिकल रोल दैट इंडिपेंडेंट स्क्रूटनी प्लेज इन वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ग्लोबल क्राइसिस विदाउट अ स्पेसिफिक क्योर द वैक्सीन क्वेस्ट हैज बिकम more than just a search along the pathway that research and pharma companies have additionally taken. There are demands that probable vaccines be put into a pipeline for accelerated approval to yield political dividends too. US President Trump has demanded that the vaccine be available before voting day in November. November mein voting day se pehle vaccines available ho jani chahiye. Ye demand ki hai US President ट्रंप ने। इंडिया हैड इट्स मूवमेंट ऑफ वैक्सीन कंट्रोवर्सी व्हेन द ICMR हेराइड ट्रायलिस्ट टू एक्सपेडाइट टेस्टिंग ऑफ भारत बायोटेक्स कोवैक्सीन बाय ऑगस्ट 15। रशिया विच इज़ टू कमेंस इट्स स्पुटनिक 5 फेज 3 टेस्टिंग हैज़ लॉन्च अ पब्लिसिटी ब्लिट्स just before reports of the trial pause, AstraZeneca and 8 companies developing vaccines signed a pledge that they would not approach regulatory authority such as the US FDA until they had safety and efficacy data from a phase 3 trial. Overall, the road of to a vaccine has become an arena for marketing and egoism. So somewhere dekho, कहीं ना कहीं कंट्रीज़ के बीच में जो जिस तरीके का कंपटीशन चल रहा है, जिस तरीके का ईगो जनरेट हो रहा है, उस ईगो के चलते वन बाय वन ये बात ज़रूर आ रही है हमने वैक्सीन निकाल दिया, हमने वैक्सीन निकाल दिया, और इस तरीके के ईगो बेसिस पर और मार्केटिंग बेसिस पर खुद को प्रूव करने के लिए वैक्सीन जो है निकालने की बात ज़रूर कही जा रही है। और बिल्कुल हम लोग एज पे हैं, कॉर्नर पे हैं, क्योंकि कोई ना कोई वैक्सीन आउट होगी, हर कंट्री ट्रायल कर रही है, हर कंट्री अपने स्तर पर सारे प्रयास कर रही है। लेकिन जैसा कि रिसेंटली जो एस्ट्राजेनेक कंपनी है उसके रिसर्च और उसके एनालिसिस से ये पता चलता है कि वैक्सीन इज स्टिल नॉट रेडी, वी शुडंट बी वेरी वेरी डिपेंडेंट ऑन द वैक्सीन सिस्टम। ओके, वैक्सीन ज़रूर बार आ जाएगी, हो सकता है वो टाइम ले ज़रूर, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि वो बेस्ट हो, उसको टाइम ज़रूर लगा है और हो सकता है आगे भी ले, लेकिन वैक्सीन टाइम लेकर बाहर आ रही है इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है। और बहुत टेस्टिंग के बाद भी, बाहर आने के बाद भी बिल्कुल हम ये नहीं कह सकते कि वो 100% बिल्कुल सेफ है, और इसको ये वैक्सीन ट्राई कर लेने से या इस वैक्सीन से कोविड 19 से हम लोग निजात पा लेंगे। ठीक है,
So here it is, AZD1222 has already been tested in phase 1 and phase 2 trials. Phase 1, phase 2 trial में इसे बिल्कुल test किया जा चुका है, जहाँ पे data जो है safety और ability to induce a relevant response by the immune system, हमारे immune system को लेकर, उसके evaluation को लेकर जो है इस data ने बहुत अच्छा response दिया है, और larger population पे independently trial कर सकते हैं, ऐसा data दिया है. लेकिन phase 3 का जो trial है, most daunting, it was the most daunting one. In the case of vaccine, there is an additional burden of proof that it cannot sicken the healthy and odds of adverse reaction. ऐसा ना हो कि इस vaccine के कारण ऐसे cases additional burden add हो जाए, मतलब इस तरह की vaccine से और extra बीमारी जनरेट हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए. एंड एडवर्स रिएक्शंस ग्रेटली इंक्रीज व्हेन अ पीस ऑफ वायरस इज इंजेक्टेड इनटू थाउजेंड ऑफ वॉलंटियर्स. जब एक तरह का वायरस थाउजेंड्स ऑफ वॉलंटियर्स को इन्फेक्ट कर सकता है, तो उस तरीके से इसके एडवर्स इफेक्ट ज़रूर, एडवर्स रिएक्शन जो है ग्रेटली बाहर आएंगे और बढ़ेंगे. इस वैक्सीन ट्रायल्स टेक ईयर्स ऑफ डेवलपमेंट प्रिसाइसली बिकॉज ऑफ द चांसेस ऑफ अनएक्सपेक्टेड कॉम्प्लिकेशंस. जो अनएक्सपेक्टेड कॉम्प्लिकेशंस है उन सबको देखते हुए, और वैक्सीन को एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम लोग, तो उन सब चीज़ों के बेसिस पर इसे बहुत लंबे जो ट्रायल्स की, प्रयासों की और रिसर्चेस की ज़रूरत है, उसी के बेसिस पर इस पूरे आर्टिकल को यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है ना. तो ये ज़रूरी है, एक नेसेसरी है ये कि एक पॉज लगाया जाए और वैक्सीन को टाइम दिया जाए, उसके डेवलपमेंट को टाइम दिया जाए, जिससे कि वो अपना बेस्ट जो है रिज़ल्ट दे सके. ठीक है. द नेक्स्ट इज़ डिजिटल डिस्कनेक्ट. पुअर एक्सेस टू द इंटरनेट इन मैनी स्टेट्स मस्ट बी ब्रिज अर्जेंटली टू हेल्प ई लर्नर्स. ई लर्नर्स को हेल्प करने के लिए, उन्हें ब्रिज करने के लिए पुअर एक्सेस टू द इंटरनेट जो है वो अपने आप में काफ़ी एक बैरियर बन के सामने आ रहा है. जैसे कि आजकल स्टूडेंट्स जो है पूरी तरीके से स्टडी पर बेस्ड है, और जो हम कह सकते हैं टोटली जो है उनका डिपेंडेंसी जो है ई लर्निंग पे है, और घर में जो है जिस तरीके से कोई स्टडीज़ नहीं हो पा रही, इंटरनेट बेस्ड स्टडी चल रही है उनकी, लर्निंग बेस्ड स्टडी चल रही है, उस बेसिस पर सबसे बड़ा बैरियर जो हम देख रहे हैं मैक्सिमम लेवल पे 80% ऑफ स्टूडेंट्स जो है, चाहे वो रूरल है चाहे अर्बन है, उनके नेट कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. पुअर एक्सेस इज़ द बिगेस्ट एवर प्रॉब्लम दैट द स्टूडेंट्स आर फेसिंग. ओनली 20% स्टूडेंट ही क्लासेस को अटेंड कर पा रहे हैं और अनइंटरप्टेडली बिल्कुल स्टडीज़ कर पा रहे हैं. उसका रीज़न है इंटरनेट कनेक्टिविटी उनके पास में बहुत अच्छी अवेलेबल है, बहुत अच्छे कनेक्शन जो है इंटरनेट से रिलेटेड वो अवेलेबल है. और यही अगर हम बात करें ओवरऑल रिपोर्ट की, तो NSO के सर्वे जो निकला है उसके मुताबिक हाउसहोल्ड सोशल कंजप्शन ऑन एजुकेशन इन इंडिया इज़ क्वाइट डिस्टर्बिंग. एंड 2017 to June 2018 रिपोर्ट्स निकली है, जिसके अंदर हाईलाइट किया गया है पुअर स्टेट ऑफ कंप्यूटर एंड इंटरनेट एक्सेस इन सेवरल स्टेट्स को लेकर. ठीक है, काफ़ी स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे इंटरनेट एक्सेस ही नहीं है, है तो बहुत वीक है, पुअर सर्वर्स नज़र आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है. द डिस्पैरिटीज आर ग्लेयरिंग एमंग डिफरेंट इकोनॉमिक स्ट्रेटा एज वेल द डिजिटल चार्ज दैट सेपरेट्स द प्रिविलेज्ड फ्रॉम द डिप्राइव्ड रिमेन्स अनब्रिज्ड ईयर्स आफ्टर द ब्रॉडबैंड पॉलिसी ऑफ 2004 एंड इट्स इफेक्ट आर पेनफुली एविडेंट ड्यूरिंग द पेंडेमिक एज स्टूडेंट स्ट्रगल अलॉन्ग. जैसा कि 2014 में ब्रॉडबैंड पॉलिसी लेकर आए गए थे, उसके कई सारे प्रयासों के बाद, उसके कई सालों बाद अब जब ये टाइम आया है जब हम इंटरनेट कनेक्टिविटी या इंटरनेट सर्विसेज को बिल्कुल चेक कर सकें, तो उस कंडीशन पे हम ये कह सकते हैं कि काफ़ी सारे ही स्टूडेंट ऑलमोस्ट जो हैं ऑनलाइन क्लास को लेके काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं. और जो स्टूडेंट्स स्ट्रगल कर रहे हैं उनकी कंडीशंस और उनकी पुअर कनेक्टेड स्टेट्स जो है उनकी कंडीशन को देखते हुए जो रिसेंट सर्वे निकाला गया है इस COVID-19 के दौर में, उसके तहत या उससे रिलेटेड अगर हम बात करें, तो इस पूरी कंडीशन जो है, इस पूरी कंडीशन में या इस पूरे दौर में कनेक्टिविटी को लेकर, इंटरनेट कनेक्टिविटी को लेकर बहुत ही पुअर जो है डेटा सामने आए हैं, और डिजिटल डिसकनेक्शन जो है वो अपने आप को हाईलाइट कर रहा है. तो समवेयर पुअर एक्सेस के कारण इंटरनेट अवेलेबिलिटी नहीं है काफ़ी सारे स्टेट्स में, और इंटरनेट अवेलेबिलिटी ना हो पाने के कारण स्टूडेंट्स जो है काफ़ी लॉस में जा रहे हैं.
ठीक है, तो ओवरऑल इस पूरे आर्टिकल में जो है इसी इन्हीं चीज़ों को जो है हम कह सकते हैं डिस्कस किया गया है, हाईलाइट किया गया है कि जिस तरीके से ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क जो है लगाया जा रहा है उसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है, और उसके अलावा कई सारे ब्रॉडबैंड कनेक्शंस या इंटरनेट कनेक्टिविटी पर कार्य किया जा रहा है कंपनीज द्वारा, बट स्टिल वी कैन से दैट पुअर कनेक्टिविटी जो कहीं ना कहीं हर काफ़ी सारे स्टेट्स, नॉट इवन वन और टू, काफ़ी सारे स्टेट्स हैं जिनको इफ़ेक्ट कर रही है, और पुअर कनेक्टिविटी या इंटरनेट डिसकनेक्टिविटी के कारण जो स्टूडेंट्स को सफ़र करना पड़ रहा है वो कहीं ना कहीं उनके लर्निंग को, उनके एजुकेशन को काफ़ी प्रभावित कर रहा है। और क्योंकि ई लर्निंग का जो प्रोसीजर है इन दिनों काफ़ी चर्चा में है, काफ़ी फेमस है, काफ़ी यू नो इट इज़ सो कॉमन एट ऑल, द रीज़न बिहाइंड दिस कि जिस तरीके की कंडीशन पैंडेमिक को लेकर चल रही है, सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स को फॉलो करते हुए और इन्फेक्शन को स्प्रेड होने के डर से जो है ई लर्निंग का प्रोसीजर चल रहा है। और ई लर्निंग का ये जो प्रोसीजर है ये कहीं ना कहीं शो कर रहा है, ये हमारे सामने जो कमी निकाल के लेके आया है वो लेकर आया है डिजिटल डिसकनेक्टिविटी की। ठीक है, जिस डिजिटलाइजेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं, जिस डायरेक्टली हमने जंप किया उस सिचुएशन में जहाँ हम डिजिटल हो चुके हैं, मतलब हमने एजुकेशन सिस्टम को पूरा डिजिटल ही कर रखा है पिछले कुछ महीनों से, तो इस कंडीशन में जब पूरी तरीके से डिजिटल सिस्टम ही कर रखा है तो वहाँ हम देख सकते हैं कि डिजिटलाइजेशन की कितनी बड़ी प्रॉब्लम सामने आ रही है, डिसकनेक्शन की कितनी बड़ी प्रॉब्लम सामने आ रही है, इंटरनेट कनेक्टिविटी को लेकर कितनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। इन सब सिचुएशन से कहीं ना कहीं हमारा ध्यान आकर्षित हो जाना चाहिए इंटरनेट कनेक्टिविटी की तरफ, हमारी सरकार का ध्यान आकर्षित होना चाहिए इंटरनेट कनेक्टिविटी की तरफ। इट्स नॉट अबाउट दैट हाउ स्टूडेंट्स आर डूइंग देयर स्टडीज और even it is all about it, but somewhere these things are not that much important, that how digital you are, how your equipments are working in a digital form, and how you are working on all those lacking points. Okay, so all these things are here, digital disconnectivity is here, poor access is here, and poor access to the internet is discussed here in so many states, and what is the condition of states and what should the government's work regarding all these things. So on the network technology front, a new gigabyte speed wireless fiber standard is being viewed in developed countries as a leapfrog options to link inaccessible areas. It involves high capacity spectrum, that is E and V bands, and is commercially not contentious. Okay, the government needs to look at all the possibilities and go into overdrive to bridge the digital divide. Okay, so it is all about it. The next is in blockchain voting, leave out the general election, it is all about the election, general elections. In idea of further digitizing India's electoral infrastructure is problematic. आप digitalization आज करना अच्छी बात है, लेकिन इस स्तर पर करना जहाँ पर आप voting system को, election system को ही digitalize करते हो, ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा conflicting matter है, और इससे होने वाले problematic या हम कह सकते हैं hinder free या fair polls possible नहीं है, और प्रॉब्लमेटिक कंडीशंस जो इससे क्रिएट होंगी, ऐसे जो सिचुएशंस क्रिएट होंगी उन्हें हैंडल करना कहीं ना कहीं एक परेशानी का सबब बन जाएगा। ठीक है, द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हैज़ फॉर अ वाइल नाउ बीइंग टॉइंग विद द आइडिया ऑफ फर्दर डिजिटाइजिंग द इलेक्टोरल इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री। इलेक्शन कमीशन जो है एक बार फिर से एक खिलवाड़ करने जा रहा है, एक हम कह सकते हैं खिलौना समझ के और पूरी सिचुएशंस को चलाने की कोशिश की जा रही है, इलेक्शंस जो है, वोटिंग सिस्टम्स जो है वो डिजिटलाइज करने की कोशिश की जा रही है यहाँ पे। ठीक है, और इन सब चीज़ों को देखते हुए हमें लगता है कि सरकार को इस चीज़ पे ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है कि बेसिकली इट इज़ नॉट अ गेम एट ऑल और इट इज़ नॉट अ टॉय एट ऑल, वी नीड टू वर्क ऑन दिस, देन वी विल गो थ्रू द डिजिटाइजेशन। ओके, सो जनरल इलेक्शंस के लिए हमें जो है ये इस तरीके की सिचुएशंस को छोड़ना होगा, इस तरह के आइडियाज़ को छोड़ना होगा, बिकॉज वी आर नॉट दैट मच डिजिटल एट ऑल, एंड डिजिटल इलेक्शंस और डिजिटल वोटिंग सिस्टम इज़ क्वाइट डिस्टर्बिंग और क्वाइट वी कैन सी दैट इनअप्रोप्रिएट अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन। ओके, so it is all about it, the blockchain voting has been discussed here, what are the rise in new applications, what are the key issues and what is the security concern here,
and the other solutions and the options are here only. Okay, so you should go for it. Kafi acha article hai, digitalization election problem, डिजिटल इलेक्शन प्रॉब्लम्स रिलेटेड क्या इश्यूज हो सकते हैं उन सबको एड्रेस किया गया है, उनसे क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, क्या क्या पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट क्रिएट हो सकते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई इस आर्टिकल के अंदर. बेसिकली यू शुड गो फॉर इट. द नेक्स्ट आर्टिकल इज रियलिज्म एंड अनडिमार्केटेड बॉर्डर्स. इंडिया चाइना अगेन दैट मिनिस्टर एस जयशंकर जो है उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया इंडिकेट करते हुए दैट जो सिचुएशंस है, जो कन्वर्जेशन है, डीप कन्वर्जेशन हम चाइना के साथ जनरेट करने जा रहे हैं, बट समवेयर वो भी फ्रूटफुल नहीं निकली है एंड इट शुड बी बेस्ड ऑन द चेंज्ड ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट ऑफ फेस्टरिंग प्रॉब्लम्स लेफ्ट ओवर द कॉलोनियलिज्म टेंड टू गेट रीफ्रेम्ड. ओके, एंड एज सिविलाइजेशन स्टेट्स एंड civilizational states, okay, and neighbors and rising powers, India and China have a unique continuing process of diplomatic engagement, even as their militaries face off against each other. So somewhere which is very difficult to the international relations theory developed to the or in the West to explain something that had never happened before. The 200-year global colonial and post-colonial world, and inapplicable to differences rising from colonial ambiguity. Okay, so it is discussed that how the situations are going on behind the deep conversation of China and our own ministers and the missteps by India and China in the past rather than modern day territorial expansion have resulted in the stalemate. So somewhere what is the reason behind all these territorial expansion and the conflicts going on between both the countries? The reason behind these are the loopholes that were happened or that were created in our past. अगर ये चीज़ें पहले सुलझा दी जाती है, ये मुद्दा पहले ही सुलझा दिया जाता, तो आज ये सारी conditions नहीं होती. और अगर अभी भी हम इस मुद्दे को सिर्फ एक सिर्फ एक सेटलमेंट के तौर पे, कुछ समय के सेटलमेंट के तौर पे आगे बढ़ाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आने वाले टाइम में फिर फ्यूचर में जो है इश्यूज क्रिएट करेगा. बेटर देन दिस वी शुड गो फॉर इट एंड वी शुड गो फॉर द रियलिज्म एंड वी शुड गो फॉर द मार्क्ड सेटलमेंट ऑफ ऑल दीज थिंग्स. सो इट इज़ ऑल हेयर. वी हैव डिस्कस्ड एवरीथिंग दैट इज़ गोइंग ऑन एंड जो भी इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स थे वो हम यहाँ डिस्कस कर चुके हैं इससे रिलेटेड. इसके अलावा और कुछ भी बचता है, कोई आर्टिकल है जो आप मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं, कोई मुद्दा है जो आप चाहते हैं कि मैं डिस्कस करूँ, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए. वी विल डेफिनेटली डिस्कस ऑन इट. ओके, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक्स फॉर बींग हेयर विथ मी टिल एंड. And always be like this, always give your support because we are doing this hard work only for you. And thanks to show your support and bye-bye, take care, have a great day ahead.